क्या ही बताओ दोस्तों, इन छुट्टियों में मायके जाने वाली थी। पति से फेशियल के लिए पैसे मांगे थे तो कहने लगे सुबह जल्दी उठा करो, योगा किया करो, टाइम से खाना खाया करो, पानी ज्यादा पिया करो, घर का खाना खाया करो, फोन कम चलाया करो, ग्लो अपने आप ही आ जाएगा। मैंने पैसे मांगे थे, ज्ञान नहीं।